हाँ जी की कर रहे? मम्मा ऑफिस है ना बेटा। अच्छा मम्मा चोर नू पकड़ रही है ना, मम्मा ने चोर नू पकड़ना ना बेबी। इस मंच के थ्रू मेरा मोटिव किसी को डराना तो नहीं है, बट मैं चलो अपना एक इंसीडेंट शेयर करती हाँ कि मैं भी कोरोना पॉजिटिव रह चुकी हुई हाँ। तो जेडे कि 14 दिन तो लैके 17 दिन का जो आइसोलेशन पीरियड है मैं भी बिताया हुआ है। उस टाइम मेरा बच्चा 1.5 साल का सीगा जो मैं कोरोना पॉजिटिव हुई सी, वो 17 दिन बहुत ही औखे सीगे बीइंग अ मदर मेरे लिए, क्योंकि बच्चा इन्ना छोटा सीगा, बच्चा बेबी मेरे मदर फीड ते सीगा, ते वो 14 दिन बहुत ही औखे निकले ने। बट जो तुसी एक माँ बन जाने हो ताडे लिए चैलेंज जेड़े है वो डबल हो जाते हैं। सब तो पहले तो तुसी अपनी ही फीलिंग्स नू कंट्रोल करना हुंदा अपने बच्चे लिए, फिर ਤੁਹਾਡਾ ਬੱਚਾ ਹੈ ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਸਮਝ ਹੀ ਨਹੀਂ ਪਾ ਰਿਹਾ, ਉਹ ਕਰੋਨਾ ਦੀ ਸੈਂਸਿਟੀਵਿਟੀ ਨੂੰ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਪਾ ਰਿਹਾ। ਈਵਨ ਮੈਂ ਖੁਦ ਕਰੋਨਾ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਹੋ ਗਈ ਸੀ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ 2-3 ਦਿਨ ਤੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਦਿੱਕਤ ਆਈ ਆਪਣੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਅਲੱਗ ਰੱਖਣ 'ਚ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨੂੰ ਹੈਬਿਟ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਮੇਰੇ ਬਿਨਾਂ ਰਹਿਣ ਦੀ। ਉਹ 14 ਦਿਨ ਮਤਲਬ ਬਹੁਤ ਲਾਈਫ ਦੇ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਸਭ ਤੋਂ ਟਫ ਦਿਨ ਸੀਗੇ। ਮੈਂ ਮੇਰਾ ਬੇਟਾ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਦਿਨ 'ਚ 2-4 ਵਾਰ ਵੀਡੀਓ ਕਾਲ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਮੈਂ ਵੀ ਕਰਦੀ ਹਾਂ ਉਹਨੂੰ, ਅਤੇ ਇਹ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰ ਲਈ ਤਾਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਇੱਦਾਂ ਮਹਿਸੂਸ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਨੇੜੇ ਹੀ ਹਾਂ, ਕੋਲ ਹੀ ਬੈਠੇ ਹਾਂ ਇੱਕ ਦੂਸਰੇ ਦੇ ਸ਼ਾਮ ਤੱਕ, ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਘਰ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਦੇ, ਇੱਥੇ ਡਿਊਟੀ ਕਰੀ ਦੀ ਹੈ, ਤਾਂ ਬਸ ਬੇਟੇ ਨੂੰ ਵੀਡੀਓ ਕਾਲ 'ਤੇ ਗੱਲ ਕਰ ਲਈ ਦੀ ਹੈ। ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾਉਣ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਅੰਤਰਰਾਸ਼ਟਰੀ ਮਾਂ ਦਿਵਸ ਦੇ ਮੌਕੇ 'ਤੇ ਅਜਿਹੀ ਮਾਵਾਂ ਦੀ ਕਹਾਣੀ ਜਿਹੜੀ ਇਸ ਕਰੋਨਾ ਵਾਇਰਸ ਦੇ ਪ੍ਰਕੋਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੜਕਾਂ 'ਤੇ ਖੜ੍ਹੇ ਹੋ ਕੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ, ਹੋਰ ਮਾਵਾਂ ਦੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਸੁਰੱਖਿਆ ਦੇ ਖਾਤਰ ਡਿਊਟੀ ਦੇ ਰਹੀਆਂ ਨੇ। ਜੀ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਬਿਲਕੁਲ ਗੱਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਕਿ ਉਹ ਮਾਵਾਂ ਜਿਹੜੀ ਖਾਕੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਸੜਕਾਂ 'ਤੇ ਖੜ੍ਹੇ ਹੋ ਕੇ, ਨਾਕਿਆਂ 'ਤੇ ਖੜ੍ਹੇ ਹੋ ਕੇ ਬਾਕੀ ਮਾਵਾਂ ਦੀਆਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਬਚਾ ਰਹੇ ਨੇ, ਚਾਹੇ ਉਹ ਸਖਤੀ ਵੀ ਕਰ ਰਹੀਆਂ ਨੇ, ਪਰ ਕਿਤਨਾ ਕਿਤੇ ਕਰੋਨਾ ਵਾਇਰਸ ਦੀ ਲਾਗ ਤੋਂ ਹੋਰ ਮਾਵਾਂ ਦੇ ਪੁੱਤ ਜਾਂ ਬੱਚੀ ਬੱਚੀਆਂ ਬਚਾ ਰਹੀਆਂ ਨੇ। ਸੋ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਇਸ ਟਾਈਮ ਜਲੰਧਰ ਦੇ ਇੱਕ ਸਬ ਇੰਸਪੈਕਟਰ, ਜਿਹੜੀ ਜਲੰਧਰ ਦੇ ਥਾਣਾ ਨੰਬਰ 6 ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੈਨਾਤ ਨੇ, ਸਬ ਇੰਸਪੈਕਟਰ ਮੈਡਮ ਅਨੂ, ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਮੁਲਾਕਾਤ ਕਰਵਾਉਣ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਸ ਮਹਾਂਮਾਰੀ ਦੇ ਦੌਰਾਨ, ਇਸ ਕਰੋਨਾ ਵਾਇਰਸ ਦੇ ਪ੍ਰਕੋਪ ਦੇ ਚੱਲਦੇ ਕਿੰਨੀਆਂ ਕਠਿਨਾਈਆਂ ਆ ਰਹੀਆਂ ਨੇ, ਉਹ ਆਪਣੇ ਪਰਿਵਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਡਿਊਟੀ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕਿਵੇਂ ਵਿਚਰਦੇ ਨੇ, ਬੱਚਾ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਛੋਟਾ ਉਸ ਨੂੰ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮਿਲਦੇ ਨੇ, ਪੂਰੀ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਰੂਬਰੂ ਅਸੀਂ ਕਰਵਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਉਹ ਆਪਣੇ ਦੱਸਣਗੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਹਾਲਾਤ ਕੀ ਨੇ, ਕਿੰਨੀ ਕਠਿਨਾਈ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਇਹ ਡਿਊਟੀ ਆਪਣੀ ਕਰਦੀ ਨੇ। ਹਾਂਜੀ ਸਰ, ਜਿੱਦਾਂ ਕਿ ਆਪ ਤੁਸੀਂ ਸਭ ਸਾਰੇ ਜਾਣਦੇ ਹੀ ਹੋ ਕਿ ਪੂਰਾ ਸੰਸਾਰ ਹੀ ਇਸ ਵਾਇਰਸ ਦੀ ਚਪੇਟ ਵਿੱਚ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਅਤੇ ਬੀਇੰਗ ਅ ਪੁਲਿਸ ਔਫਿਸਰ, ਜਿੱਦਾਂ ਕਿ ਆਪ ਜੀ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਐਜ਼ ਏ ਫਰੰਟ ਲਾਈਨ ਵਰਕਰ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਡੇ ਉੱਤੇ ਸਾਡੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਅੱਗੇ ਦੇ ਨਾਲੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵੱਧ ਗਈ ਹੈ ਕਿ ਪੂਰੇ ਸਮਾਜ ਦੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਸਾਡੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਹੀ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸੁਰੱਖਿਆ ਨੂੰ, ਕਿਉਂਕਿ ਪੁਲਿਸ ਐਜ਼ ਏ ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਏਜੰਸੀ ਕੰਮ ਕਰਦੀ ਹੈ। ਅਤੇ ਜਿੱਥੇ ਗੱਲ ਇਸ ਮਹਾਂਮਾਰੀ ਦੀ ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਸਾਡੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਸਮਾਜ ਨੂੰ, ਸਾਡੀ ਫਸਟ ਪ੍ਰਾਇਓਰਿਟੀ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪ੍ਰੋਟੈਕਸ਼ਨ ਪ੍ਰੋਵਾਈਡ ਕਰਵਾਉਣੀ ਹੈ, ਚਾਹੇ ਕਿ ਉਹ ਕਿਸੇ ਬਿਮਾਰੀ ਨਾਲ ਰਿਲੇਟਿਡ ਵੀ ਹੋਵੇ। ਮੇਰਾ ਮੋਟਿਵ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਡਰਾਉਣਾ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਬਟ ਮੈਂ ਚਲੋ ਆਪਣਾ ਇੱਕ ਇੰਸੀਡੈਂਟ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਦੀ ਹਾਂ ਕਿ ਮੈਂ ਵੀ ਕਰੋਨਾ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਰਹਿ ਚੁੱਕੀ ਹੋਈ ਹਾਂ, ਅਤੇ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਉਹਦੇ 14 ਦਿਨਾਂ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ 17 ਦਿਨ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਆਈਸੋਲੇਸ਼ਨ ਪੀਰੀਅਡ ਆ ਮੈਂ ਵੀ ਬਿਤਾਇਆ ਹੋਇਆ ਹੈ। ਉਸ ਟਾਈਮ ਮੇਰਾ ਬੱਚਾ 1.5 ਸਾਲ ਦਾ ਸੀਗਾ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਕਰੋਨਾ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਹੋਈ ਸੀਗੀ, ਉਹ 17 ਦਿਨ ਬਹੁਤ ਹੀ ਔਖੇ ਸੀਗੇ ਬੀਇੰਗ ਅ ਮਦਰ ਮੇਰੇ ਲਈ, ਕਿਉਂਕਿ ਬੱਚਾ ਇੰਨਾ ਛੋਟਾ ਸੀਗਾ, ਬੱਚਾ ਬੇਬੀ ਮੇਰੇ ਮਦਰ ਫੀਡ 'ਤੇ ਸੀਗਾ, ਅਤੇ ਉਹ 14 ਦਿਨ ਬਹੁਤ ਹੀ ਔਖੇ ਨਿਕਲੇ ਨੇ। ਅਤੇ ਇਸ ਕਰਕੇ ਮੇਰੀ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਪਲੀਜ਼ ਆਪਣੇ ਘਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹੋ, ਅਤੇ ਜਿੰਨਾ ਹੋ ਸਕੇ ਆਪਣੇ ਨਿਯਮਾਂ ਦਾ ਪਾਲਣਾ ਕਰੋ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਸਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਲੜਾਈ ਹੈ ਇਹ ਕਿਸੇ ਦੁਸ਼ਮਣ ਦੇ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਇਹ ਇੱਕ ਬਿਮਾਰੀ ਨਾਲ ਸਾਡੀ ਲੜਾਈ ਹੈ। ਅਤੇ ਜਿੰਨਾ ਕਿ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਘਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਰਹੋਗੇ ਤਾਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਸੁਰੱਖਿਅਤ ਰੱਖ ਸਕੋਗੇ।
तो जो अपनी गल मैं करा तो वह 14 दिन मेरे बहुत टफ सके, बट आई एम थैंकफुल टू माई इनलॉज कि जिन्होंने मैं फुली सपोर्ट किया। आई एम थैंकफुल टू माई हसबेंड जिन्होंने कि उस मेरे एज ए मेरे लाइफ पार्टनर उन्होंने मैं इस चीज़ की कोई प्रॉब्लम नहीं आन दिती कि बीइंग अ मदर मेरे लिए तो बहुत औखा सी, बट किसी ना किसी वो मेरे नाल खड़े सके तो मैं उस चीज़ को मैनेज कर लिया। तो टाइम औखा है जी, सारे हाथ जोड़ के बेनती है कि घर के अंदर ही रहो। उस टाइम के अपने बच्चे को किस तरह देखते सके, उस तरह गल्ला किस तरह करते सके, उस वे थोड़े मन च की आता सगा, थोड़ा उस बारे दस। सर उस टाइम के इदा ही सगा कि मैं अपने आप ने एक रूम के आइसोलेट किया हुआ सगा, तो मैं वह 14 दिन अपने बच्चे के बिल्कुल सामने नहीं गई क्योंकि अगर वो एक बार भी देख देता तो फिर उसको हैंडल करना बच्चे बहुत औखा हो जाता। तो बाद 17वें दिन बाद ही जो मेरी रिपोर्ट नैगेटिव दोबार तो टैसट कराने बाद नैगेटिव आई है, फिर ही मैं अपने बच्चे के कोल गई सी। तो जो अज का जिदा कि तुम गल की है सैकेंड स्ट्रेन की, तो ये भी ये होर भी खतरनाक है, जिदा न्यूज़पेपर्स के असं रोज़ पढ़ते हैं कि तीजी लहर भी यदि आ सकती है ज आनी है। तो ये भी बीइंग अ मदर मेरी तो यही होंगी है कि जो भी मैं घर जाती अपनी ड्यूटी तो चाहे जिस टाइम भी जाव मैं अपने आप को अपने घर सब तो पहला फोन करती हाँ, तो अपने उन्होंने कहनी हाँ अपने हसबेंड कहनी है कि बच्चा अगर आस पास है तो उन्होंने कितने लुका दवो ताकि मैं अपने आप को प्रॉपर सैनिटाइज या शावर करके अपने आप के कपड़े चेंज करके फिर ही अपने बच्चे पास जावा। उस समय के जो तुम अपने बच्चे नहीं मिलते किमें अपने आप का मन जोड़ा है कि होर पासे नूं जांदे सीगे किवें, जब बच्चे की याद आती सी जो बच्चे नूं फिर किस तरह तुसीं अपने बच्चे नाल गल की तुसीं उस वेले किहड़ा साधना राहीं तुसीं अपने बच्चे नूं देख सकदे सीगे कुछ उस बारे दस्सो। सर उस टाइम ते तां ऐदां सी दिन दे विच तां सब कुछ मैनेज हो जांदा सीगा, बट रात टाइम जदों 1 बजे जां 2 बजे रोंदी सीगी तां बड़ा ही टफ टाइम सी सर, जिहड़ा कि मैं वर्ड्स दे विच डिफाइन नहीं कर सकदी। ते जो अज टाइम चल रहा है तो फिर बाद मैं टेक्नोलॉजी का सहारा लिया है। सर मैं अपने घर के कैमराज इंस्टॉल करवाए ने जिते कि टाइम टू टाइम अगर मैं अपने बेबी की केयर के वास्ते कुछ भी अपने घरदियां नूं कोई गाइडलाइनस देनिया होंदिया ने कि वो दुध का टाइम हो गया है, वो शावर का टाइम हो गया है, जो सौण का टाइम हो गया, तो वो कुछ इदा के फीचर्स ने कि मैं इतने बैठ के भी गाइडलाइनस दे दें कि कई बार कि समटाइम्स इदा की ड्यूटी आ जाती है कि घर जाना थोड़ा औखा हों, तो लेट नाइट भी बच्चे सवाना कि इन इस तरीके सवा दो। तो अजक तो टेक्नोलॉजी का बहुत सहारा है तो उस चीज़ में मैं यूज़ करती हाँ। जिस तरह कि असं तुम्हें पहला दिखाया कि जलंधर के थाना नंबर 6 के तैनात सब इंस्पैक्टर मैडम अनु ने किस तरह एक माँ होने के नाते उसको अपनी ड्यूटी तो बाद कठिनाइया का सामना करना पाया, किस तरह वो ड्यूटी कर रही है अपने फर्ज तो फिर भी पिछे नहीं हटी। तो इसी तरह साढ़े नाल जलंधर तो महिला थाने दे मुख अफसर मैडम परवीन कौर साढ़े नाल ने, असी उन्हां नाल भी गल करांगे। मैडम जिस तरह हुण करोना वायरस दा दूजे स्ट्रेन दा भी प्रकोप दिन पर दिन वधदा जा रहा है, तुसीं इस दे विच तुहानूं किन्नी कठिनाइयां दा सामना करना पैंदा ड्यूटी दौरान, और तुसीं खासकर तुसीं एक मदर होने के नाते एक माँ होने के नाते जो तुम शाम को ड्यूटी तो बाद घर जाते हो उस वे जो घर पहुँचते अपने बच्चों जो तुम अपने तो दूर रखते हो या दूर देखते हो तो कि मन के उस वे बलबले आते हैं, किस तरह तुहाडे मन के उस वे की हालात होंगे थोड़ा उस वे दस। एक्चुअली करोना टाइम पिछे भी देखे आप हूँ भी देख रहे हैं, जिहड़ी पुलिस डिपार्टमेंट हैगा तुहानू पता 24 घंटे की ड्यूटी हैगी है साडी, तो असी पूरी मतलब साढ़े माइंड ये नहीं हुंदा कि असी अपनी ड्यूटी तो पिछे हटीए, बिल्कुल भी 1% भी ये साढ़े माइंड च नहीं हुंदा। 24 घंटे की ड्यूटी है, नाके भी लगते हैं साड़ी, पब्लिक च भी जाना पैंदा आ, हरेक तरह नाल पब्लिक नूं समझाना बड़ा मुश्किल है। जे असी नाके ते भी खड़े हाँ तो पब्लिक नूं समझाउंदे हाँ कि तुसी मास्क नहीं पाया तो नाराज़ हुंदे कि तुसी साढ़े चलान कट रहे हैं, जदों कि ये मास्क पाना उन्हां लई भी जरूरी आ ते उन्हां नूं उन्हां दे वास भले वास्ते ही असी जो कुछ कर रहे हैं है ना। तो पर लोग जिस तरह हुण मेरी पब्लिक डीलिंग है, लोग आउंदे आ, मैट्रीमोनियल केस हैगे मेरे थाने दे, काफ़ी पार्टियां दे नाल काफ़ी लोग आ जांदे आ जिन्हां नूं बहुत समझाया जांदा है कि सिर्फ 2 या 3 बंदे तुसी थाने च आओ ते साडे नाल जो भी प्रॉब्लम हैगी सॉल्व कर दिंदे आ, तुसी आओ तो सही, पर नहीं पब्लिक मनदी नहीं गई इस गल नूं बहुत, मतलब एक पार्टी दे नाल 8-8, 10-10 बंदे आउंदे जिन्हां नूं हैंडल करना साडे लई बहुत मुश्किल हो जांदा आ, जो उन्हां लई भी खतरा है ते साडे लई भी खतरा आ।
जिहड़े सानू भी यह हुंदा है कि असी अपने बच्चे साढ़े बच्चे छोटे आ इस असी करोना वायरस च चल रहे हैं तो इस इन्हों का असर साढ़े बच्चों पर ना पै जाए सानू इस गल का बहुत डर लगता जो असी घर जाने तो साढ़े बेटा मेरा छोटा आ तो वो उन्हों हुंदा है कि शाम तक के मदर घर आए तो मैं मिलना आ जो पर असी जाने घर उन्होंने मिलते हैं तो पर बहुत मन च बेचैनी रहती है कि सानू हो सकता सानू बाहर कोई इनफेक्शन हुई हो इनू भी हो जाए इस गल का मन च डर बनया रहा है। पहला भी मैं यही पिछले साल भी यही किया कि अपने बेटे को समझाया हुआ पूरा जो मैं घर वापस आ जाती हाँ तो मैं अपने बाहर ही जो उपर वाशरूम हैगा उस जाके सीधे अपनी ड्रैस उतार दी हाँ चेंज करन तो बाद नहाने तो बाद पूरे प्रिकॉशन फिर अपने बेटे को जानी हाँ जिस करके साडा बचा रहा है परमात्मा वालों कि इस इन्नी 24 घंटे ड्यूटी पब्लिक करन तो बावजूद भी साडा बचा रहा है प्रिकॉशनस के कारण बेटा छोटा आया मेरा भी तो यही हुंदा है कि ये जल्दी ये कोई भी चीज़ का असर होएगा यही गल का डर बनया रहा कि ना उन्होंने असी कोई करोना वैक्सीन दवा सकते हैं छोटा आया बच्चा तो जे सानू कुछ हो गया तो साढ़े बच्चे ने इन सफ़र करना इस चीज़ को है ना असी अपना भी सोचते हैं तो लोगों भी समझाने पर लोगों को समझ नहीं आती गुस्सा करते लोग कि तुम सू क्यों कह रहे हैं जो तुम असी आए हैं तुम मिल तुम सू मिलो पूरी पूरी पंचायत आ जाती है जिन्होंने समझाने के बावजूद लोग समझते नहीं गए बड़ी मुश्किल साढ़े लिए आ जाती है। मैं सारिया मदर्स नूं यही कहूँगी कि रिक्वेस्ट करती हाँ कि तुम अपने बच्चों की जिंदगी मद्देनज़र रखते हुए ये प्रिकॉशन यूज़ करो तो मेरे हिसाब ना मैं बहुत ज़्यादा यूज़ किया कोशिश की है हूँ तक कि बची रहा तो बच्चे भी बचे रहन इस करके जे तुम खुद कोशिश करोगे तो बच्चे भी बचे रहेंगे इस गल इस बीमारी तो ठीक है ना। मैं यही कहनी हूँ कि अपने बच्चों को मुख रख के तुम अपना प्रिकॉशन यूज़ करो कि जो थोड़ा कई बार ड्यूटी दौरान होंगे कई बार बच्चा थोड़ा छोटा लाजमी है कि एक माँ की ममता अजिही है जो बच्चे देखने मिलने दिल करता ड्यूटी दौरान भी फिर किस तरह कर तुम करते हैं उस वे किस तरह अपने बच्चे देखते हैं मिल मैं मेरा बेटा भी मैं दिन च दो चार बार वीडियो कॉल करता है मैं भी करती हाँ तो इस तरह असं गलबात कर ली तो थोड़ा ऐदा महसूस होंगे कि असं नेड़े हाँ कोल ही बैठे हैं एक दूसरे के शाम तक क्योंकि असं घर नहीं जा सकते इतने ड्यूटी करी दी है तो बस बेटे वीडियो कॉल पर गल कर ली दी है। हाँ जी असं तुम्हें दिखा रहे हैं कि किस तरह ये भी मावां ने जिहड़ी खाखी दे विच पुलिस की नौकरी करते हुए कठिनाइयां दे विच जिहड़ी है कि अपनी अपने फर्ज़ नूं निभा रही ने होर जिहड़े मावां ने होर मावां दे जिहड़े बच्चे ने उन्होंने इस बीमारी की लाग ना लगे उस वेले ये सख्ती भी कर दियां ने पर दूसरा पक्ष जिहड़ा है कि जिहड़ा माँ वाला जिहड़ा रूप होंदा है वह यही दिलों आवाज क इन आवाज़ आ रही होंगी है कि होर मावां दे पुत जिहड़े ने होर मावां जिहड़ियां ने वह इस लाग तो बचिया रहन जिस तरह कि असीं तुहानूं दिखा रहे हैं कि अज अंतरराष्ट्रीय मां दिवस के मौके पर जिहड़ी खाखी दे विच जिहड़ी मावां ने जिहड़ी पुलिस की नौकरी दी अपनी पुलिस का जिहड़ा फर्ज निभा रही ने वह कितनी कठिनाई दे विच जिहड़े कि अपनी ड्यूटी कर दियां ने उन्हां दे भी परिवार ने उन्हां दे भी बच्चे छोटे ने पर उन्होंने इस करोना वायरस के प्रकोप के चलदे आ करोना वायरस के विच अपनी ड्यूटी किस तरह कर रहे और उस दे विच जिहड़ी कितनियां कठिनाइयां का सामना करना पै रहा है। इस दे चलदे साडे नाल इक होर मैडम साढ़े नाल ने जलंधर देहाती वूमेन सैल के सब इंस्पैक्टर ने अर्श प्रीत कौर असं उन्होंने गल करते हैं। मैडम सब तो पहला तो यह दसना जिस तरह करोना काल चल रहा है करोना के समय के कितनी कठिनाइयां तुहानू ड्यूटी करन दे विच आ रही हैं और एक माँ होण दे नाते एक जो शाम जो तुसीं बच्चा तुसीं दस्सिया कि छोटा है बेटा जो तुसीं उहदे सामने जाने किस तरह का जो नहीं मेल हुंदा ते की मन दे विच उदों की आंदा उदों दिल किस तरह झंझोड़दा थोड़ा उस बारे दस। वैसे तो पहले तो ही पता सीगा कि ये जॉब काफ़ी चैलेंजिंग होएगी बट जदों तुसीं एक माँ बन जाने हो तुहाडे लई चैलेंज जिहड़े आ डबल हो जाते हैं। सब तो पहले तो तुसीं अपनी ही फीलिंग्स नूं कंट्रोल करना हुंदा अपने बच्चे लई फिर तुहाडा बच्चा है वो उन्हां चीज़ां नूं समझ ही नहीं पा रहा वो करोना की सेंसिटिविटी नूं समझ नहीं पा रहा। ईवन मैं खुद करोना पॉजिटिव हो गई सी ता मैनू 2-3 दिन तो बहुत ज़्यादा दिक्कत आई अपने बच्चे नूं अलग रखन च क्योंकि उन्हूं हैबिट ही नहीं सी मेरे बिना रहन दी। वो 14 दिन मतलब बहुत लाइफ दे मैनू लगदा सब तो टफ दिन सीगे। जॉब मैनू टफ नहीं लगती है बट कितें ना कितें तुसीं अपने बच्चे नूं इग्नोर नहीं कर सकते फिर तुहानूं डर भी लगता है कि
अगर तुसी ड्यूटी तो आए हो तो एकदम उन्हें नहीं मिलो, छुप छुपा के जाना पैंदा, फिर तुसी चेंज करके क्लीन होके ही उहदे सामने आओगे। तो थोड़ा जा ये वाला मूवमेंट जिहड़ा है थोड़ा मुश्किल है। वैसे असी उदा हमेशा तैयार हाँ तुहाडे सारयां लई, तुहानूं सेफ रखण लई। तो बाकी मैं यही मैसेज देना चाहूँगी, अपनी केयर करो, अपनी फैमिली लई परवाह करो। जे तुहानूं लगता कि तुसीं तुहानूं फर्क नहीं पै रहा तो शायद तुहाडे घर च बजुर्ग ने बच्चे ने, उन्हां लई थोड़ा जा सेफ रहो, डिस्टेंस मेनटेन रखो। गवर्नमेंट दियां जिहड़ियां गाइडलाइनस है या हैल्थ डिपार्टमेंट दियां जो गाइडलाइनस है उन्हां नूं फॉलो करो, बस यही कहना चाहूँगी मैं। जिस तरह कि तुसीं दस्या कि पिछले साल तुसीं वी एकांतवास कटिया, जदों तुसीं अपने बच्चे तो दूर सीगे, जदों तुसीं एकांतवास तो कट रहे सी, उदों तुहाडे दिल ते की बीत रही सीगी, उह बारे थोड़ा दस। टाइम तो काफ़ी टफ हुंदा, थोड़ा यह है कि चाहे तुहानू पता नहीं है कि तुहाडी इम्यूनिटी किन्नी कु स्ट्रोंग है, पर किते ना किते बहुत नैगेटिव भी हो जाते हो, तुसीं इकल्ले हो, तुहाडा बच्चा भी तुहाडे तो दूर है, तो लगता कि बस मैं थोड़ी जल्दी हैल्दी हो जावा तो अपने बच्चे नू देख पावा, सब तो पहले तो यही लगता। ये लाजमी है कि बेटा छोटा है और माँ का दिल तो आखिर माँ का ही हुंदा है, जो अपने बच्चे नू देखन दा दिल करदा सी, वो तुसी किस तरह उदो तुसी उसनू हैंडल करदे सी, किस तरह उदो तुसी अपने आप नू सामदे सी, थोड़ा वो दस। जदों मैनू लगता सी कि मैं मतलब थोड़ा फोन भी यूज़ कर लैंदी सी उहदी आवाज़ सुनने लई, या फिर मैनू मैं घर च क्वारंटाइन सी उहनू, मतलब रूम मेरा एकदम लॉक सीगा, उन्हूं नहीं सी पता कि मम्मा इत्थे आ, और मैं मूवमेंट कर भी नहीं पाती सी, बोल भी नहीं पाती सी कि उन्हूं पता नहीं लगे। तो जदों बहुत ज़्यादा मन हुंदा सी तां फिर मैं फैमिली मैंबर नूं किसी नूं बोलदी सी कि कर्टन मैं हटा रही हाँ, तो उन्हूं थोड़ा सामने ले आना, पर उन्हूं पता नहीं लगे कि मम्मा अंदर है। डर भी सी कि बच्चा बहुत छोटा है, कोई दिक्कत नहीं आ जाए उन्हूं। हाँ जी, बस टाइम थोड़ा टफ सीगा, इमोशनल भी हुई मैं काफ़ी बार, पर बच्चे नू इग्नोर नहीं कर सकती सी उहदी हैल्थ नू। हाँ जी, सो वो जिहड़ा जो तुसीं दस्सिया कि उस वेले तुसीं भावुक भी होए काफ़ी, उस फिर एक तुसीं उस वेले बिल्कुल एकांतवास च सीगे, फिर अपने आप नू तुसीं किस तरह सांभदे सीगे, किस तरह दुबारा पॉजिटिव करदे सीगे, अपने आप नू किस तरह फिर पॉजिटिविटी विच लैके जांदे सीगे, थोड़ा उह वी दस्सो। मैनूं बुक्स पढ़ना वधिया लगता, जदों मैं बहुत नैगेटिव हुंदी सी तां मैं मतलब अपने आप नू बिजी कर लैंदी सी बुक्स च कि थोड़ा पढ़ के उत्थों हट जावां मैं, और मैक्सीमम जिद्दां नॉलेज गेन करन दी कोशिश करदी सी कि मैं थोड़ा जा उन्हूं चीज़ां नू ओवरकम कर लां किसी तरीके नाल, है ना, क्योंकि बच्चा छोटा है, फिर तुसी ज़्यादा ही थोड़ा सोचते हो, सिंगल हो तो इन्ना सोचना ही नहीं पैंदा है कि चलो कोई गल नहीं, इट्स ओके, हो गया तो हो गया, जो भी होएगा देखा जाएगा। लेकिन जो तुसी ऐसे टाइम च थोड़ा नैगेटिव होने तुहानू लगता है कि बच्चे दी लाइफ, मेरा मेरा पता नहीं की होना, मेरे नाल उहदा फ्यूचर पता नहीं की होना है, तो मैनू अपने आप नू बिजी करन च भी बहुत टाइम लगता सी, मतलब मैं कंसनट्रेट कर ही नहीं पाती सी, अगर मैं कुछ पढ़ना भी चाहती सी तो बस मुश्किल सी। मैं वैसे पहले जदों स्टार्टिंग सी करोना उदों मैं फील्ड जॉब ही करी है, तो उदों थोड़ा यह हुंदा सी कि उदे उठन तो पहले निकल आईदा सीगा फील्ड विच, शाम नू जब जाईदा सीगा, कई बार हुंदा सी कि एक दो दिन नहीं भी जा पाते सी, ਤਾਂ ਜਦੋਂ ਵੀ ਜਾਈਦਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪ੍ਰੀਕੋਸ਼ਨ ਲਈਦਾ ਆ ਕਿ ਪ੍ਰੋਪਰ ਕਲੀਨ ਹੋ ਕੇ ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਆਪਣਾ ਸੈਪਰੇਟ, ਜੁੱਤੇ ਵਗੈਰਾ ਸਭ ਕੁਛ, ਫਿਰ ਹੀ ਉਹਨੂੰ ਮਿਲੀਦਾ ਆ। ਮਤਲਬ ਐਸੇ ਟਾਈਮ 'ਚ ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਡਿਊਟੀ ਨੂੰ ਇਗਨੋਰ ਕਰਕੇ ਇੰਨੇ ਇਮੋਸ਼ਨਲ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਔਰ ਇਮੋਸ਼ਨਸ 'ਚ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਹੈਲਥ ਨੂੰ ਵੀ ਇਗਨੋਰ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਤਾਂ ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਮੈਨੇਜ ਕਰਨਾ ਹੀ ਪੈਂਦਾ, ਔਰ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਰਨਾ ਵੀ ਚਾਹੀਦਾ ਆ। ਕਿੰਨੇ ਕੁ ਸਾਲ ਦਾ ਤੁਹਾਡਾ ਬੇਟਾ? 3 ਸਾਲ ਦਾ ਹੈ ਜੀ। ਹੁਣ ਵੀ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ ਘਰ ਜਾਂਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਐਂਟਰ ਹੁੰਦੇ ਹੋ, ਉਸ ਵੇਲੇ ਕੀ ਲਮਾ ਹੁੰਦਾ? ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਤਾਂ ਮੈਂ ਕਾਲ ਹੀ ਕਰ ਲੈਂਦੀ ਘਰ ਕਿ ਮੈਂ ਆ ਰਹੀ ਹਾਂ, ਇਹਨੂੰ ਸਾਈਡ ਕਰ ਲੈਣਾ, ਫਿਰ ਉਹ ਉਹਦੇ ਤੋਂ ਛੁੱਪ ਕੇ ਹੀ ਜਾਈਦਾ ਆ ਘਰ ਪਹਿਲੇ, ਕਿ ਇੱਕਦਮ ਉਹਨੂੰ ਡਾਇਰੈਕਟ ਉਹਦੇ ਕੋਂਟੈਕਟ 'ਚ ਨਹੀਂ ਆਵਾਂ ਮੈਂ। ਮਾਂ ਦਾ ਦਿਲ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਹੈ ਹੁੰਦਾ ਅਤੇ ਨਾਜ਼ੁਕ ਹੈ, ਪਰ ਸਾਨੂੰ ਥੋੜ੍ਹਾ ਆਪਣੀ ਡਿਊਟੀ, ਆਪਣੀ ਯੂਨੀਫਾਰਮ ਦੇ ਲਈ ਵੀ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਅਵੇਅਰ ਰਹਿਣਾ ਪੈਂਦਾ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਡਿਊਟੀ ਨੂੰ ਪ੍ਰੈਫਰ ਕਰੀਏ,
फैमिली लिए है कि बच्चे नू देखने लिए फैमिली मेंबर्स भी हैगे है, वो देख लेंगे। मेरी ड्यूटी है जड़ी वो मैं ही करनी है। हाँ जी, इमोशंस नू कितने ना कितने कंट्रोल करना ही पड़ेगा। जो दो ये फील्ड चूज करी सी उदो पता सी कि ये चैलेंज होंगे लाइफ च अगे जाके। जे असी अपनी ड्यूटी सही करांगे सारे ही लोग तो साड़ी सोसाइटी होर बैटर हो जाएगी। सोसाइटी लिए कॉन्ट्रीब्यूशन होएगा तो उही सोसाइटी मेरे बच्चे लिए कितनी अच्छी रहेगी। अगर मैं अच्छा करांगी तो रिटर्न मेरे बच्चे नू ही मिलेगा इन फ्यूचर। ओवरऑल तो बस मैं यही कहांगी कि एक औरत ही है उन्हें पता है कि फैमिली नू किद्दां हैल्दी रखना, खान पान का ध्यान रखन, बच्चों नू प्रीकॉशनस दसन, और फैमिली दे जो लोग बाहर जा रहे हैं उन्हां दा ध्यान रखन प्रॉपर हैल्थ हाइजीन दा। बस यही कहना चाहवांगी मैं। अज तुहानू असी अंतरराष्ट्रीय माँ दिवस के मौके तुहानू असी दिखाया कि साडे जलंधर दे विच जिहड़ी खाखी दे विच जिहड़ियां मावां ने खाखी दा फर्ज निभाउण दे नाल नाल उह वी किन्नी कठिनाई दे विच ने, किन्नी औखी घड़ी दे विचों गुजर रहीआं ने। इस करोना वायरस के वधदे प्रकोप के चलदिआं, इस करोना काल के चलदिआं उन्हां नूं भी अपने परिवार विच विचरन दे वेले किन्नी कठिनाइयां दा सामना करना पैंदा। बच्चे भी इन्हां दे छोटे ने, अपने बच्चों तो भी अपने आप नूं थोड़ी दूरी बना के रखनी हुंदी, इन्हां नूं किन्नी इन्हां नूं भी आखिर ये भी मावां ने, इन्हां ने अपना जिहड़ा है कि पिछले एक साल तो लैके हुण तक दा इन्हां दा की तजुर्बा रहा, इन्हां ने इन्हां वल्लों किन्नी कठिनाइयां दा सामना करना पिया। सानूं असीं दिखाया कि ये जिहड़ियां मावां ने इन्हां वास्ते भी किन्नी औखी घड़ी बीती। चिराग शर्मा, अजीत वैब टीवी, जलंधर। पंजाब मंगदा जवाब छेवा। असीं हुण इस दे अधीन जो प्रोग्राम चलांगे कि लोगां नूं आटा दाल तो पहला मिल रही है, असी आटा दाल चाह ते चीनी भी नाल देवांगे। मेरा नुक्ता है कि 5 रुपए विच पेट भर के भोजन की मिलिया। 5 रुपया विच भर पेट भोजन, पंजाब मंगदा जवाब। देश दुनिया दीआं ताज़ा खबरां दे लई हुणे प्ले स्टोर तों डाउनलोड करो पंजाब दी आवाज़ अजीत न्यूज़ ऐप। हुण तुहाडा अपना अजीत हर सोशल मीडिया प्लेटफार्म दे उत्ते उपलब्ध है। फेसबुक दे उत्ते हुणे लाइक ते फॉलो करो अजीत दा ऑफिशियल पेज डेली अजीत, ते हाँ नाल ही दोस्तां नूं पेज लाइक करन दे लई इनवाइट करना ना भुलना। इन्ना ही नहीं, हिंदी दे विच खबरां वास्ते लाइक ते फॉलो करो साडा फेसबुक पेज अजीत समाचार हिंदी। यूट्यूब दे उत्ते वीडियो खबरां देखण दे लई हुणे सबसक्राइब करो अजीत दा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल अजीत वैब टीवी। तुहाडा अपना अजीत हुण ट्विटर ते इंस्टाग्राम दे उत्ते भी उपलब्ध है। ट्विटर दे उत्ते खबरां दे लई फॉलो करो डेली अजीत, ते इंस्टाग्राम दे उत्ते खबरां दे नाल नाल वीडियो देखण दे लई फॉलो करो ब्लू टिक वाला साडा ऑफिशियल चैनल डेली अजीत। इन्ना ही नहीं, अजीत दे वीडियो हुण तुसीं एप्पल टीवी दे उत्ते भी वेख सकदे हो, ते नाल ही अजीत अखबार दा डिजिटल एडिशन पढ़न दे लई डाउनलोड करो अजीत ई पेपर ऐप। तुहाडा अपना भरोसेयोग चैनल, तुहाडी अपनी आवाज़, पंजाब दी आवाज़ अजीत।